हार्ट साउंड सुनने के लिए स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेशन करते वक्त आपको टोटल 4 एरिया में हार्ट साउंड सुनने होते हैं। देखिए, उसको याद करने के लिए सबसे पहले आपको स्टर्नम पता होना चाहिए और 4 जो वाल्व्स होते हैं हार्ट के उसका नाम याद होना चाहिए, जो कि होते हैं एओर्टिक, पल्मोनरी, ट्राइकस्पिड और माइट्रल। ये चारों एरिया पे स्टेथोस्कोप लगा के आपको हार्ट की साउंड सुनाई देंगी। ये चारों एरिया हार्ट के 4 वाल्व्स को कॉरेस्पॉन्ड करते हैं। मतलब जहां पे आप ये स्टेथोस्कोप लगाएंगे, एओर्टिक एरिया पे अगर लगाएंगे तो उसके पीछे आपको एओर्टा के वाल्व का, एओर्टिक वाल्व की साउंड सबसे अच्छे से सुनाई देगी। ठीक है, अब अगर आप ये पर्टिकुलर एरिया पे ध्यान दें तो ये होता है सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, और ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है। अब सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस पहचानने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि स्टर्नम का, यानी कि जो हमारी ब्रेस्ट बोन है, उसके 3 पार्ट होते हैं। इन तीनों पार्ट का एक बॉर्डर होता है जो आपस में डिवाइड करता है, और फर्स्ट और सेकंड पार्ट के बीच में ये जो बॉर्डर है इसको बोला जाता है स्टर्नल एंगल। ये यहां पे एक प्रोमिनेंस आपको फील हो जाएगा। अच्छा, इस स्टर्नल एंगल के लेफ्ट और राइट साइड, यानी कि ये और ये इसके लेफ्ट और राइट साइड होता है सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। और इस सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में मैंडिबल के जस्ट राइट साइड के बॉर्डर के बगल में, यानी कि साइड ऑफ मैंडिबल पे, राइट साइड ऑफ मैंडिबल पे होता है एओर्टिक वाल्व या फिर एओर्टिक एरिया। तो ये हो गया सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, राइट साइड ऑफ स्टर्नम। अब बिल्कुल ऐसे ही सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में ही, यहां पे सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में ही स्टर्नम के लेफ्ट साइड होता है पल्मोनरी वाल्व या फिर पल्मोनरी एरिया। सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम। ट्राइकस्पिड वाल्व को पहचानने के लिए आपको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा ट्राइकस्पिड एरिया के लिए, थर्ड और फोर्थ इंटरकॉस्टल। अब ये जो फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है, इस फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में स्टर्नम के जस्ट साइड में हो गया ट्राइकस्पिड एरिया, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम। और माइट्रल वाल्व फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में होता है, यानी कि यहां पे, और ये होता है मिड क्लैविकुलर लाइन के ऊपर। मतलब आप अगर ये क्लैविकल है, यानी कि जो ये कॉलर बोन होती है, ये क्लैविकल है। अब अगर आप क्लैविकल के बीच में से बिल्कुल एक लाइन खींचेंगे, ये कुछ ऐसी होगी, और इस मिड क्लैविकुलर लाइन के ऊपर फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड, यहां पे होता है माइट्रल वाल्व या फिर माइट्रल एरिया। तो ये हो गया फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस, लेफ्ट साइड की मिड क्लैविकुलर लाइन। अब ये तो एडल्ट्स में हो गया। बच्चों में बाकी सारे एओर्टिक, पल्मोनरी और ट्राइकस्पिड सेम जगह पे मिलेंगे। माइट्रल वाल्व बच्चों में मिलता है फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में, सेम लेफ्ट मिड क्लैविकुलर लाइन के ऊपर। ये जो माइट्रल वाल्व का लोकेशन है, ये आपसे नॉरसेट में एक बार पहले पूछा जा चुका है। अब जैसे सेकंड यानी कि ये वाला, और फोर्थ यानी कि ये वाला, सेकंड और फोर्थ पे हार्ट साउंड सुनाई देती है और वो पल्मोनरी और ट्राइकस्पिड वाल्व को रिप्रेजेंट करती है। ऐसे एक और पॉइंट डिफाइंड है जो कि थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस में होता है। ये, इसको बोला जाता है अर्ब्स पॉइंट। ये अर्ब्स पॉइंट थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस पे है और लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम में लोकेटेड है।